What I eat in a day, Railway Edition Part 2. So I started my day off with some fresh air and इसी के साथ मैंने ब्रेकफास्ट में लिए थे इंस्टेंट कप नूडल्स जो कि मैंने ट्रेन की पेंट्री में से पिक कर लिए थे. द टेस्ट वॉज सो गुड बट वो ओवर प्राइस्ड. जर्नी में बहुत ही सुंदर सुंदर व्यूज आए फ्रॉम वाटरफॉल्स टू टनल्स. द व्यू वॉज टू डाई फॉर. लंच में आई हैड दिस फुल ऑन इंडियन मील जिसमें था राजमा, दाल, पनीर, राइस एंड चपातीस. इसका टेस्ट मुझे ओके लगा एंड डिसेंट लगा. शाम होते होते मैंने यूट्यूब पे थोड़ी सी वीडियोस देखी एंड गोवा आते ही मैंने सबसे पहले ई कैटरिंग से ऑर्डर करे दिस चीज़ी लोडेड फ्राइज फ्रॉम वेंडीज. इनका टेस्ट तो ओ माय गॉड, इट वॉज रियली गुड एंड वॉज वर्थ इट. देन क्या, एंडेड माई डे ऑफ बाय वॉचिंग दिस ब्यूटिफुल सन रेनबो एंड सब्सक्राइब फॉर मोर.